Hanto, please pick up the phone. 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 तो गाइस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करके बताओ आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको रिंगटोन पसंद आई, अगर आप भी ऐसा कौन सा भी रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हम पे कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे। आप वहाँ से इसे चलिए डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है तो ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। देखो उसका कुछ फायदा रहता है कि जब भी हम वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है, यानी कि अगर मैं सरल भाषा में बताऊँ तो आपको पता चल जाता है।